अस्सलाम वालेकुम जी। ये चार ना चप खाल कलेरे हैं जी। इनमें दो सज्जे चप हैं, दो खब्बे चप हैं। ये पीला सज्जा चप खाल कलेरा 10 कलियों का, ये काला सज्जा चप खाल कलेरा 5 कलियों का, ये काला खब्बा चप खाल 8 कलियों का कलेरा है जी पूरा। और ये पीला सज्जा खब्बा चप, ये वाला पीला खब्बा चप खाल कलेरा जी, ये 12 कलियों का कलेरा है जी। माशाल्लाह खूबसूरत खाल पट्टे। एक ही घर के हैं जी। खूबसूरत माशाल्लाह। उड़ार के अंदर उठा बैठा में कबूतर हैं जी, ये वाले चारों के चारों पट्टे। उड़ने का बैठने का पता है इनको। 24 घंटे का दाना